डरा हुआ विपक्ष और तानाशाह और भ्रष्टाचारी अधिकारी और दलाली के आकंठ में डूबे सत्ता के दलाल, दर-दर भटकती जनता और किसानों पर लात और जूतों से प्रहार करते तहसील कर्मचारी, ये है आज के उत्तर प्रदेश की हालात। उत्तर प्रदेश में जगह जगह, जिले जिले में भ्रष्टाचार, करप्शन चरम सीमा पर पहुंच गया है। अधिकारी निरंकुश हो चुके हैं क्योंकि किसी के खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं होती है। समान अधिकार पार्टी ने पहले भी कई भ्रष्टाचार के मामले में माननीय मुख्यमंत्री जी योगी आदित्यनाथ जी से शिकायत की है, लेकिन किसी मामले में कोई कार्रवाई अभी तक नहीं हुई है। सालों साल जांच चलती है और उसके बाद मामला खत्म कर दिया जाता है। कौन लोग हैं जो मुख्यमंत्री तक को चैलेंज कर रहे हैं, चुनौती दे रहे हैं? आगरा का तो ये हाल है कि कोई सुनने वाला नहीं है। एक समय पीड़ित लोग, किसान लोग, गरीब, उत्पीड़ित महिलाएं, यदि जरूरत पड़ती थी तो शाम के समय, रात के समय भी जिलाधिकारी आवास तक चली जाती थी। खुला दरबार था। कुछ समय से जिलाधिकारी के आवास पर जाना पूरी तरह बंद हो गया और आज हालात ये है कि कलेक्ट्रेट में भी दोनों तरफ से गेट बंद कर दिए गए हैं। बड़ा मुश्किल आम जनता मिल पाती है। आम लोगों की, महिलाओं की लाइन कलेक्ट्रेट के अफसर ऑफिस के बाहर तक दिखाई देती है। ये हालत हो गई है। अधिकारी निरंकुश हो गए हैं। माननीय मुख्यमंत्री जी, माननीय योगी जी, भ्रष्टाचार चरम पर है। लूट खसूट चारों तरफ मची हुई है। अब हालत यहां तक हो गई है कि तहसील के देखभाल, पटवारी और कर्मचारी किसानों को डाल डालकर जूते से, लातों से मारेंगे। ये हालत है। ये आगरा का अमर उजाला अखबार है जिसमें दिख रहा है कि एक लेखपाल किसान को जमीन पर पटक के लातों से, जूतों से सिर्फ इसलिए मार रहा है कि उसने वहां पर आके तहसील में और अपनी बात कही और जब पैसे देने के लिए मना किया तो इसको डाल डाल के लात जूतों से मारा गया। और अब जब जाकर वीडियो वायरल हुआ है ये, तब उसके लेखपाल को सिर्फ निलंबित कर दिया गया है। ये हालत है उत्तर प्रदेश की। और आप जगह जगह जाकर निरीक्षण कर रहे हैं। प्रदेश सबसे अच्छा है आप बता रहे हैं। मैं मानता हूं कि विपक्ष आज बहुत कमजोर है। अखिलेश यादव में, मायावती जी में, राहुल गांधी में हिम्मत नहीं है कि आंदोलन कर सकें। भ्रष्टाचार के खिलाफ, गरीबों को उत्पीड़न के खिलाफ सड़क पर आने की किसी की हिम्मत नहीं है। इसीलिए आज ये सरकार निरंकुश हो गई है। और जब सरकार निरंकुश है तो अधिकारी उससे भी ज्यादा निरंकुश हो गए हैं। कोई सुनने वाला नहीं है। लोग मुकदमा लिखाने के लिए दर दर भटक रहे हैं। सालों जांच चल रही है। यदि कोई अधिकारी बिक जाता है, पैसा ले लिया उसने, तो सारे के सारे अधिकारी उसी का गुण गाएंगे और झूठी, फर्जी जो है रिपोर्ट लगाएंगे। ये हालत हो रही है उत्तर प्रदेश में। कोई सुनने वाला नहीं है। समान अधिकार पार्टी लगातार आंदोलन कर रही है, प्रदर्शन कर रही है, अधिकारियों से लड़ रही है, लेकिन सत्ता में बैठे लोग मेरे सारे आंदोलनों को दबा देते हैं। इसीलिए अधिकारियों के हौसले बढ़े हुए हैं। मुख्यमंत्री जी, सरकारें आती हैं, चली जाती हैं, लेकिन जनता के साथ अन्याय और अत्याचार होता है तो निश्चित तौर पर सरकारें बदल दी जाती हैं। आगरा की घटना क्या क्या बताएं। जब लोगों के मुकदमे नहीं लिखे जाते हैं,
तो कलेक्ट्रेट पर आकर डीसीपी कार्यालय के सामने कई बार लोगों ने आत्महत्या करने की कोशिश की। कितने बार आगरा में पेट्रोल डीजल डाल के मरने की कोशिश की, आपने पता लगाया? एक इंजीनियरिंग की छात्रा जिसके साथ बलात्कार हुआ, मुकदमा लिखने के बाद कार्रवाई नहीं हुई तो भटकती रही। आखिरकार उसने पिछले साल आगरा में खंडारी चौराहे पर अपने वस्त्र उतार दिए, निर्वस्त्र होकर खड़ी हो गई। लोगों ने उसे कपड़े डाले, पहनाए, तब जाके उनके खिलाफ कार्रवाई हुई। क्या आपने उन अधिकारियों के खिलाफ, पुलिस अधिकारियों के खिलाफ कोई कार्रवाई की? नहीं की। ये धारणा बन चुकी है कि कोई राजनीतिक दल विरोध करने की हिम्मत नहीं जुटा पा रहा है डर की वजह से, और जो भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं, जनप्रतिनिधि हैं, वो मलाई खाने में, पैसा कमाने में मस्त हैं। तो बोले तो कौन बोले? समान अधिकार पार्टी छोटा दल है। कुलदीप शर्मा भीड़ को लेके जाते हैं, कलेक्ट्रेट पर प्रदर्शन करते हैं, धरना देते हैं, चले आते हैं, जांच होती है, लेकिन कोई कार्रवाई नहीं होती है। ये बड़ी शर्म की बात है। मुख्यमंत्री जी, आपको ध्यान देना होगा। उत्तर प्रदेश पूरा जल रहा है, भ्रष्टाचार चरम पर है। तहसील हो, कलेक्ट्री हो, कचहरी हो, कोई भी विभाग हो, बिना पैसे के काम नहीं हो रहा है। और यदि कोई बिना पैसे के काम कराना चाहता है तो इसी किसान की तरह उसको बेइज्जत किया जाता है, गाली दी जाती है और उसका काम नहीं होने दिया जाता है, जूते चप्पलों से मारा जाता है। आप अगर करना ही है, समय थोड़ा रह गया है, 6 महीने बचे हैं, यदि आप कुछ कर सकते हैं तो इन निरंकुश अधिकारियों का इलाज करिए, जनता को न्याय दिलाइए। लोग परेशान हैं। आखिरकार 2-2 साल तक जांच क्यों होती है? और जांच होने के बाद वही रिजल्ट आता है जो दूसरा अधिकारी कह देता है। ऐसे लोगों के खिलाफ सस्पेंड करके, गिरफ्तार करके कड़ी कानूनी कार्रवाई करनी चाहिए। समान अधिकार पार्टी आपसे ये मांग करती है। मैंने कई बार कई इशू पे आंदोलन किया है। करोड़ों रुपए का घोटाला आगरा में पार्कों में हुआ, मैंने उसकी शिकायत की, आपसे की, जिला प्रशासन से की, लेकिन कोई आज दिन तक कार्रवाई नहीं हो रही है। माननीय मुख्यमंत्री जी, मैं आपसे समाजवादी पार्टी के मंच से, पार्टी की तरफ से ये मांग करता हूं कि आगरा समेत पूरे उत्तर प्रदेश में सख्ती करिए। जनता को मिलने के लिए जिलाधिकारी, एसएसपी, कमिश्नर के दरवाजे 24 घंटे खुले रहने चाहिए। आपातकाल में कहां जाएं लोग? बंगले के दरवाजे पर पहरे लगा दिए गए हैं। अरे आप जनता की सेवा के लिए तैनात हुए हैं, जनता की नौकरी करते हैं, जनता की पैसे से तनख्वाह लेते हैं, क्यों इन्हें मार रहे हो, क्यों पीट रहे हो? आपकी इन्हीं वजहों से, आपके इन्हीं भावनाओं से, आपके इन्हीं क्रियाकलापों से आज तहसील के कर्मचारियों, लेखपालों तक की इतनी हिम्मत हो गई है कि देश के अन्नदाता को जूते और चप्पलों से और लातों से तहसील में मारा जाता है। शर्म आनी चाहिए आपको। यही बात मैं कह के आपसे निवेदन करता हूं कि गरीबों की, जनता की, किसानों की समस्याओं के लिए थोड़ा सख्ती लाइए, सख्ती करिए, ताकि लोग जो है चैन की सांस ले सकें और अपनी जिंदगी जी सकें।